प्लीज। टॉमी, टॉमी, ये टमाटर और अंडे पका कर रखो, मैं अभी आती हूँ। ठीक है मालकिन, मैं कर लूँगा। हाँ, चिकन लेग पीस के लिए मुझे मारा, अब देखो मैं क्या करता हूँ। आज तो मैं ये टमाटर खा जाऊंगा और टमाटर की जगह लाल मिर्च रखूंगा। हाँ टॉमी, ये सब क्या है? मुझे बहुत तेजी से भूख लगी है। लेकिन मुझे माफ करना, आपका खाना तैयार है। वाओ, खुशबू बहुत अच्छी है। अब देखो, बहुत मसालेदार, पर ये बहुत स्वादिष्ट है। अरे ये क्या, मेरा प्लान तो चौपट हो गया।